हाँ तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं इन दोनों साउंड बार का साउंड टेस्टिंग करने वाला हूँ कि कौन सा बेस्ट है साउंड क्वालिटी में। इस साउंड बार को मैंने एक वीडियो में मैंने बना के दिखाया है। अगर आपने नहीं देखा तो मैं इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप जाके देख लेना इसका मेकिंग का वीडियो। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो चलो इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। हाँ तो गाइस, पहले मैं इस साउंड बार का टेस्टिंग करने वाला हूँ। आप देख सकते हैं इसमें दो वायर निकले हुए हैं। मैंने एक वीडियो में मैं इसका बैटरी निकाल दिया था, तो मैं इसको चार्जर से पावर देने वाला हूँ। तो चलो इसकी टेस्टिंग करते हैं। हाँ तो गाइस, ये ऑन हो चुका है। तो चलो इसको कनेक्ट करते हैं। हाँ तो गाइस, ये कनेक्ट हो चुका है इस टाइप से, ब्लूटूथ म्यूजिक के नाम से है। तो चलो इसको पहले ऑन में सॉन्ग प्ले करते हैं। हाँ तो गाइस, चलो इसका एनसीएस सॉन्ग प्ले करते हैं। गाइस चलो, इसको मैंने ब्लूटूथ से कनेक्ट कर लिया है। तो चलो इसका साउंड टेस्टिंग करते हैं। हाँ तो गाइस, इन दोनों साउंड बार का साउंड कैसा लगा? मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा। दोनों का साउंड लगभग सेम ही है, थोड़ा सा क्लैरिटी इसका अच्छा है। तो आप कमेंट में बताना इन दोनों साउंड बार में से किसका साउंड अच्छा था। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो चलो इसकी नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।